वेट फॉर 5 मिनट्स, 5 मिनट रुकिए, सब बच्चों को आ जाने दीजिए। तब तक आप लोग देखिए, हम लोग पढ़े थे ऑफ स्टडीज एक टॉपिक, उसी को आज हम रिवाइज करेंगे, क्योंकि तो नया टॉपिक आप लोग ग्रुप में भेज नहीं पाया था जो पढ़ाना है। तो हम लोग ने स्टडी किया था एक फर्स्ट डे ऑफ स्टडीज रिटन बाय फ्रांसिस बैकन, द सेम टॉपिक वी विल डिस्कस टुडे। चलिए, कितने लोगों ने पढ़ा था ऑफ स्टडीज बाय फ्रांसिस बैकन? हाउ मेनी ऑफ यू हैव रेड दिस? कितने लोगों ने पढ़ा था बताइए, क्या पढ़ा था इसमें, तो फिर अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। हाउ मेनी ऑफ यू हैव रेड दिस? Yes, how many of you have read these of the studies? Studies Francis Bacon. Yes. सर द डॉल हाउस पढ़ा रहे थे ना, वो हो गया था। Yes, how many of you have read of studies written by Francis Bacon? किन्हीं को याद आ रहा है? तो what things we have discussed in this essay? Okay. See, basically in this essay, this is an essay, and as I have told you while I was discussing you this essay of studies with Francis Bacon, is also considered as the father of English essay. And in this, we have discussed about the importance of education and learning. इस एसे में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि हमारे लाइफ में एजुकेशन का क्या महत्व है, how education plays very important role. So Francis Bacon says that we study only for three things. For what we study? For we study for our knowledge. We study for knowledge, ability and experience. And experience. We study only for those things. But aap log bataiye, according to you, what is the importance of education in your life? आपके अनुसार एजुकेशन का क्या महत्व है आपके लाइफ में, एंड व्हाई वी स्टडी, व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन? जस्ट थिंक फॉर सम टाइम एंड टेल मी, देन वी विल डिस्कस दिस एसे व्हिच टोटली टॉक्स अबाउट द इंपॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन एंड लर्निंग इन आवर लाइफ।
But before starting this essay, just I would like to tell you that Francis Bacon has given this philosophy about education that we study only for three things, that is knowledge, ability, and experience. All these three things are interlinked to each other. Like, for example, if you have knowledge, then you can check your ability. And if your ability is checked when you work somewhere, you will start gaining experience. So different people have different philosophy. Different people have different idea about the importance of education. But just you keep in mind that education, but just you keep in mind, or just you think that without education, how would be our life? Agar shiksha hamare samaj mein nahi hoti, ya agar hum log shiksha ke prati itna dedication nahi hota, then what would happen to the society? Samaj kahan pe chala jata agar hamare paas education nahi hoti? Just think for some time and tell me, aap log bataiye, sabhi log ko kuch na kuch bolna hai, jitne bhi bachche online participate kiye hain. Yes, sabko bolna hai. Achal, Abhishek, Ansika, Aryan, Ayan, Kamini, Prabhat, Sujit. Just aap log bataiye, what is the importance of education? Aapke life mein shiksha ka kya mahatva hai? How education plays very important role in your life? Just you need to explain. तो सोचिए, अब तो ऑफलाइन क्लास भी नहीं है कि आप लोगों को डर लगे क्लास बोलने, आराम से ऑनलाइन क्लास में आप बोल सकते हैं. व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन इन योर लाइफ? सर, नॉलेज गेन करने के लिए. और बताइए. समाज में सर हमें किस तरह रहना चाहिए, समाज में किस तरह आदमी अपने आप को बना सकता है, अपने भविष्य को बना सकता है, उसको ये सब चीज करने के लिए शिक्षा का ज्ञान होना बहुत जरूरी है सर. ओके, गुड, वेरी गुड. यानी शिक्षा में क्या करता है, हमें रहने खाने पीने का आइडिया देता है, अच्छे लोगों के साथ ग्रुप में जाने का आइडिया देता है. ओके, फाइन. और कोई बताइए, व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन? आखिर शिक्षा का क्या महत्व है? आप देखिएगा कि बड़े से बड़े लोग भी एजुकेशन के प्रति पीछे, दीवानगी है उनके पीछे, एजुकेशन को डिग्री लेने के लिए लाइत रहते हैं. तो आखिर कुछ ना कुछ इसका इम्पोर्टेंस तो हमारे लाइफ में होगा ही होगा. सो अकॉर्डिंग टू यू, फ्रांसिस बैकन ने जो बोला है वो तो मैं आपको डिस्कस करूंगा कि व्हाई फ्रांसिस बैकन हैज टोल्ड दैट एजुकेशन इज इम्पोर्टेंट. जैसे कि आप जानते हो कि शिक्षा एक ऐसा औजार है जो हर चीज के द्वार खुलती है. ठीक है, ओके. एजुकेशन इज द बेस्ट वे थ्रू विच वी कैन स्पेंड आवर लाइफ लीजर टाइम. जैसे फ्रांसिस बैकन ने बोला है कि शिक्षा से क्या करती है, हम अपने लीजर खाली समय को स्पेंड कर सकते हैं. इट इज द बेस्ट वे टू स्पेंड आवर लीजर टाइम. सो आप लोगों को क्या लगता है, और क्या लगता है कुछ बताइए, एनीवन, व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन? क्या है एजुकेशन का क्या इम्पोर्टेंस है? सर, एजुकेशन से इम्प्रूव योरसेल्फ हो जाती है, उससे हम मतलब एक बेहतर ढंग से लाइफ जी सकते हैं एजुकेशन के द्वारा. ओके, ठीक है, गुड. और इसके अलावा क्या है एजुकेशन जैसे बेहतर ढंग से हम जी सकते हैं अपने लाइफ को? बट अपार्ट फ्रॉम दिस, क्या जो एजुकेटेड नहीं है क्या वो अपना लाइफ अच्छे से नहीं जीते हैं? जीते जो हम लोगों को चाहिए समाज में जीने के लिए, और समाज में जो हम बदलाव ला सकते हैं, वो एक एजुकेशन ही ऐसा माध्यम है जिससे हम चेंज कर सकते हैं इस चीज को. वेरी गुड. अब देखिएगा, जिस घर में शिक्षा है उनके घर में सबसे पहले अंधविश्वास खत्म हो जाता है. लोग एजुकेटेड होते हैं, अच्छे तरीके से लोगों को बात करते हैं, उनका एक्सपीरियंस, उनका पहनावा, सब कुछ चेंज हो जाते हैं. यू कैन से दैट एजुकेशन इज सच अ टूल विच कैन चेंज द फेट ऑफ एनी पर्सन. शिक्षा एक ऐसा औजार है जो हमारी क्या करती है, सफलता की राह को नजदीक लाती है, थ्रू विच वी कैन चेंज. सो सी बेसिकली एक्चुअली इन दिस एसे इज वेरी शॉर्ट एसे. इन दिस एसे एक्चुअली फ्रांसिस बैकन हैज टॉक्ड अबाउट the importance of education. So he tells that we study for three things, that is knowledge, ability and experience. जैसे अगर आपके पास नॉलेज है तो अपने एबिलिटी क्षमता को चेक कर सकते हैं कि हाउ मच नॉलेज यू हैव. ठीक है, जैसे एक तैराक होता है, स्विमर जो तैरता है, उसके एबिलिटी को कब हम लोग चेक कर सकते हैं? जब वो कहीं नदी उदरा में फंस गया हो, कहीं समुद्र में, और तैर कर वो निकल गया. वो तैर कर निकलना ही क्या हो जाएगा, उसका एक्सपीरियंस हो जाएगा. फाइन. सो ऑल दिस थ्री थिंग्स आर इंटरलिंक्ड टू ईच अदर. आवर नॉलेज गिव्स अस एबिलिटी, एबिलिटी गिव्स अस एक्सपीरियंस. बट इन दिस सोसाइटी, इफ यू ट्रेवल टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द
ऑफ द प्लेसेस और डिफरेंट पार्ट्स ऑफ आवर कंट्री और एनी कंट्री, यू विल फाइंड दैट डिफरेंट पीपल हैव डिफरेंट फिलोसफी, डिफरेंट पीपल हैव डिफरेंट आइडिया अबाउट स्टडी. So the first idea which he gives about the study is that it talks about three kind of person in the society, and first kind of person is a crafty, C R A F T Y. Crafty ka matlab hota hai agyani, yani illiterate people. Crafty people kya karte hain, hamesha shiksha ko kya karte hain, कंडेम करते हैं, बुराई करते हैं. यानी दोज पीपल, क्राफ्टी पीपल, दे ऑलवेज कंडेम्स स्टडी. वो हमेशा शिक्षा को क्या करेंगे, बुराई करेंगे, जो अज्ञानी लोग होते हैं. बिकॉज दे हैव नेवर टेस्टेड द फ्लेवर ऑफ एजुकेशन. वो शिक्षा के कभी स्वाद को टेस्ट ही नहीं किया कि व्हाट चेंज और व्हाट ड्रास्टिक चेंज कैन एजुकेशन ब्रिंग इन आवर लाइफ. सो दोज पीपल हु आर इग्नोरेंट, दे विल ऑलवेज कंडेम द स्टडी, बुराई करेंगे. बट अ सिंपल मैन, but a simple man, okay, who knows that its education is very important, but because of some problem, because of some issue, suppose for example a simple man kya ki apne shiksha ko nahi le paaye, they could not send their words to the school, but they know the importance of education, wo education ke mahatv ko jante hain, to simple man kya karenge, admire karenge, yani prashansa karenge. ठीक है, उसी तरह वाइज में जो चतुर और चलाक इंसान होते हैं वो क्या करेंगे, इसको यूज करेंगे. तो जैसे हम लोग ने पढ़ा, इस इनका एक लाइन है, इस क्राफ्टी मैन कंडेम्स स्टडी, सिंपल मैन एडमायर देम, एंड वाइज मैन यूजेस देम. यानी शिक्षा, यानी अज्ञानी लोगों के लिए क्या है, एक बोझ है, वो हमेशा इसका बुराई करेंगे. वेयर एज इफ यू टॉक अबाउट द सिंपल पर्सन विल ऑलवेज एडमायर the importance of study. On the other hand, wise person will use its knowledge. Like for example, हम लोग teacher लोग हैं, जो भी हम लोग पढ़े हैं अपने knowledge को, so क्या करते हैं, बच्चों के साथ share करते हैं. अब बच्चों के साथ जब share करते हैं, यानी अपने knowledge को use कर रहे हैं, जब हम knowledge को use कर रहे हैं, यानी हम क्या कर रहे हैं, अपने real life में experience gain कर रहे हैं. We are gaining the experience. So he tells about three persons. ये आता है लाइन आप लोग को एक्सप्लेन करने में 8 marks में, कि एक्सप्लेन दैट क्राफ्टी मैन कंडेम्स स्टडी, सिंपल मैन एडमायर देम, एंड वाइज मैन यूजेस देम. इट मींस व्हाट यू कम टू नो, कि दोज पीपल हु आर इग्नोरेंट, दोज पीपल हु डज नॉट नो व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ स्टडी, दे विल ऑलवेज व्हाट, दे विल ऑलवेज कंडेम द स्टडी, दे विल ऑलवेज ब्लेम द स्टडी. बट ऑन द अदर हैंड, सिंपल मैन simple man will always appreciate their study, and wise man will always uses them. जैसे for example, जैसे आप लोग कोर्स कर रहे हैं, इतना मेहनत कर इतना मेहनत से आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन by the way, अगर आप लोग अपने knowledge को उसको experience में convert नहीं कर पा रहे हैं, आप घर पे ही रह जा रहे हैं, गाँव वगैरह में दुकानों पर खोल रहे हैं, तो क्या होगा, real life में आप भी क्या हो जाइएगा, crafty man हो जाइएगा. यानी आप भी अपने नॉलेज को क्या कीजिएगा, यूज नहीं कीजिएगा. तो वाइज मैन के कैटेगरी में आप नहीं आ सकते हैं, बिकॉज वाइज मैन ऑलवेज यूजेस हिज नॉलेज. सो फ्रॉम दिस लाइन वी कैन से दैट द पोएट वांट्स टू से, या द पोएट वांट्स टू टॉक अबाउट दैट दिस इज लाइन टेकन फ्रॉम ऑफ स्टडीज रिटन बाय फ्रांसिस बैकन, एंड इन दिस द पोएट द एसेस्ट वांट्स टू से that three kind of people. First kind of people is crafty, अज्ञानी लोग. Second kind of लोग जो हैं, जो simple लोग होते हैं. Third लोग होते हैं, जो wise लोग होते हैं. तो तीनों लोगों के life के बारे में इन्होंने अंतर बताया है, कि जो अज्ञानी लोग होते हैं वो life में कभी भी पढ़ाई का महत्व को importance नहीं देंगे. उन्हें लगेगा कि पढ़ लिख कर क्या करना है, सब बेकार है, क्योंकि वो कभी शिक्षा के स्वाद को चखा ही नहीं. जो पढ़े लिख लोग होते हैं, जो wise men होते हैं, और जो सिंपल मैन होते हैं, यानी सिंपल मैन का मतलब जो साधारण आदमी होता है, जो बाय द वे कभी ऑफिस में उसको मौका नहीं मिला जाने के लिए, लेकिन वो एजुकेशन के महत्व को समझता है, वो क्या करेगा, वो हमेशा इसको अप्रिसिएट करेगा, हमेशा इसको प्रशंसा करेगा. ऑन द अदर हैंड, वाइज पर्सन विल ऑलवेज, जो चतुर और चलाक इंसान है, वो क्या करेंगे, हमेशा इनके चीज़ों को वो अपने लाइफ में
यूज करेंगे यानी वो ढालेंगे, यानी द पोएट थेसिस्ट हैज ट्राइड टू टॉक अबाउट द थ्री काइंड्स ऑफ पर्सन. द फर्स्ट पर्सन इज क्राफ्टी, अज्ञानी लोग. सेकंड पर्सन इज सिंपल पर्सन एंड थर्ड पर्सन इज अ वाइज पर्सन. इट मीन्स द मोर इम्पोर्टेंस इज गिवन टू द वाइज पर्सन. कि वाइज पर्सन आर वेरी मच क्लेवर पर्सन बिकॉज दे ऑलवेज यूज देयर नॉलेज इन देयर रियल लाइफ. एंड वेन वी यूज नॉलेज इन आवर रियल लाइफ, इट मीन्स वी आर गेनिंग आवर एक्सपीरियंस. सो एज बिफोर बिगिनिंग ऑफ दिस एसे, आई हैव टोल्ड यू दैट द एसे हैज ट्राइड टू टॉक अबाउट थ्री थिंग्स, दैट इज वी हैव स्टडीड फॉर नॉलेज, एबिलिटी एंड एक्सपीरियंस. तो आप लोग 2 मिनट समय लीजिए, आप लोग मुझे समझाइए अपने स्तर से कि क्राफ्टी मैन क्यों हमेशा शिक्षा का बुराई करता है, सिंपल मैन क्यों शिक्षा को हमेशा एडमायर करता है, और चलाक जो लोग होते हैं अपने अपने नॉलेज को कैसे रियल लाइफ में एक्सपीरियंस कर सकते हैं. टेक पर्सन टेक समटाइम्स 2 or 3 minutes जस्ट ट्राई टू एक्सप्लेन मी कि हाउ क्राफ्टी मैन कंडेम्स स्टडी, हाउ सिंपल मैन एडमायर्स देम एंड हाउ वाइज मैन यूजेस देम. Take some time and just tell. समय दीजिए और आप लोग बताइए. Crafty man, simple man, and जो कभी education को लेते ही नहीं है तो उनको समझ नहीं आता है कि मतलब क्या होता है, एजुकेशन का महत्व क्या है, जिस वजह से वो हमेशा उसकी बुराई करते हैं. बट जो सिंपल मैन होते हैं वो मतलब किसी कारण बस एजुकेशन नहीं ले पाते हैं, या तो उनको कोई मनी प्रॉब्लम हो या फिर फैमिली प्रॉब्लम हो, इस वजह से वो नहीं ले पाते हैं. तो वो एजुकेशन का महत्व इम्पोर्टेंस समझते हैं कि क्या होता है उसका मतलब. इसके वजह से वो हमेशा अपने फैमिली में या फिर जो भी उनसे रिलेटेड होते हैं उनको वो हमेशा एडमायर करते रहते हैं एजुकेशन के प्रति. और जो वाइज मैन होते हैं वो उस चीज को समझते हैं कि एजुकेशन क्या होता है, तो वो अपने लाइफ में उसका सही तरीके से यूज करते हैं, वो उस एजुकेशन के माध्यम से डेवलप करते हैं खुद को. ओके यस अंशिका, हैव यू फाउंड इन योर सोसाइटी कि समाज में क्या ऐसे 3 कैटेगरी के लोग आपको देखने को मिलते हैं? यस सर. Then what's your view about the crafty person? Crafty person के बारे में आपका क्या view है? What do you think? Crafty person के बारे में हम मतलब क्या कहना चाहेंगे? जैसे crafty person को समझा सकते हैं, but वो लोग समझने का मतलब वो नहीं समझ पाते हैं कि education क्या था, क्योंकि वो कभी education को लेते ही नहीं है. तो just उनको समझाना भी बेवकूफी वाला काम हो जाता है. ओके गुड गुड गुड. चलिए और कोई बताइए. यस अंशिका ने बताया. यस अभिषेक आंचल आप लोग बताइए. सुजीत प्रभात आप इस तीनों लाइन से क्या समझे? क्राफ्टी मैन, सिंपल मैन एंड वाइज मैन. प्लीज यू नीड टू एक्सप्लेन कीजिए. सर क्राफ्टी मैन तो वही, क्राफ्टी मैन का ही मतलब होता है अज्ञानी, जिसके पास ज्ञान ना हो. जिसके पास ज्ञान न हो वो ज्ञान का महत्व ही नहीं जान सकता कि ज्ञान उसके लाइफ में अगर आ जाए तो उसको कहाँ से कहाँ तक, किस स्तर तक उसे पहुंचा सकता है. लेकिन इस बात का उसे ज्ञान नहीं है, इसलिए वो क्राफ्टी मैन के स्तर पे आ जाता है कि ज्ञान क्या होता है. और क्राफ्ट सिंपल मैन क्या होता है? सर सिंपल मैन जानता है कि ज्ञान का महत्व क्या होता है उसके लाइफ में, लेकिन वो कुछ ऐसा उसका इकोनॉमिकल प्रॉब्लम होता है कि वो एजुकेशन को मतलब लर्न नहीं कर पाता, सीख नहीं पाता. लेकिन वो चाहता है कि मेरे आने वाले पीढ़ी एजुकेशन को एक्सेप्ट करे और आगे बढ़े. और वाइजर जो वाइज मैन होता है सर, वो चाहता है कि वो जानता है कि ज्ञान का महत्व क्या है और हमें कहाँ से कहाँ तक ले जा सकता है. ज्ञान ही एक ऐसा सीढ़ी है जो हमें ऊंचाइयों की ओर ले जा सकता है. तो वो इस चीज को अच्छी तरीके से जानता है और उसको चाहता ही है कि वो आने वाले पीढ़ी को भी इसकी ओर आगे बढ़ाए. यस अभिषेक वेरी गुड. चलिए और कोई बताइए. यस आचल व्हाट्स योर व्यू अबाउट दिस 3 kind of person? 3 लोग पर्सन सोसाइटी में आपका क्या व्यू है? क्राफ्टी मैन के बारे में, सिंपल मैन के बारे में और वाइज मैन के बारे में. और कोई बताइए. Yes, sir. View
एनीवन यस और कोई बताइए। चलिए इतना तो समझ में आ गया आप लोगों को, क्राफ्टी मैन क्या होता है, सिंपल मैन क्या होता है, वाइज मैन क्या होता है। ठीक है, उसी तरह इन्होंने यानी फ्रांसिस बैकन ने, जिनको फादर ऑफ इंग्लिश ऐसे कहा जाता है, इन्होंने और भी बताया है लोगों के बारे में, जैसे जैसे बचपन से ही आप लोग ने सुनते आए होंगे कि लिखने से इंसान के दिमाग बढ़ता है, राइटिंग से इंसान क्या होता है, परफेक्ट होता है। और ये इसी ऐसे का लाइन है कि राइटिंग मेक्स अ मैन परफेक्ट। सो ही हैज, इसके अलावा इन्होंने बताया है लाइफ के बारे में, ठीक है, कि रीडिंग यानी जो लोग लिटरेट होते हैं, जो पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, रीडिंग को इन्होंने बताया है, जो लोग इंसान पढ़ता है उसको इन्होंने बताया है कूल मैन, यानी एक कंप्लीट मैन होता है। रीडिंग मेक्स अ मैन कंप्लीट, रीडिंग मेक्स अ मैन कंप्लीट मैन या फुल मैन। ऑन द अदर हैंड इन्होंने बताया है कॉन्फ्रेंस के बारे में, एक कॉन्फ्रेंस क्या करता है, रेडी मैन बनाता है, कॉन्फ्रेंस मेक्स अ रेडी मैन। ओके, ऑन द अदर हैंड डिटेल्स दैट राइटिंग मेक्स अ परफेक्ट मैन, राइटिंग क्या करता है, परफेक्ट मैन बनाता है। यानी और ये सब याद रखिएगा लाइन, इस सब आपको अगर ऑब्जेक्टिव एग्जाम होगा तो फिलअप्स आएंगे कि रीडिंग मेक्स फुल मैन, रीडिंग डैश क्या करता है, फुल मैन बनाता है, कॉन्फिडेंस रेडी मैन एंड राइटिंग परफेक्ट मैन। सो लाइक एज ही हैज गिवन डिफरेंट फिलॉसफी अबाउट द लाइफ ऑफ एजुकेशन, द सेम वे ही ऑल्सो टेल्स दैट रीडिंग, कॉन्फ्रेंसिंग एंड राइटिंग। रीडिंग मतलब आप जैसे देखते हैं कि खाली समय व्यतीत करने का, रीडिंग इज द बेस्ट वे टू स्पेंड आवर लीजर टाइम। सो व्हेन वी आर फ्री, बट सो व्हेन वी आर फ्री वी कैन स्पेंड आवर टाइम, बट हाउ कैन वी स्पेंड इफ वी डोंट नो हाउ टू रीड एंड राइट। सो द पोएट दिस वांट्स टू से दैट रीडिंग इज द बेस्ट वे टू स्पेंड आवर लीजर टाइम। जैसे गाँव वगैरह में आप लोग देखिएगा, जो पढ़े लिखे लोग होते हैं तो अपना समय अखबार वगैरह पढ़कर बिताते हैं, या आप देखिएगा कि वो लोग अपना मैगजीन वगैरह पढ़ते हैं, टीवी वगैरह पढ़ते हैं। उसी गांव में अगर कोई लोग इलिटरेट है, जो पढ़ा लिखा नहीं है, तो क्या करेगा, लोग ग्रुप बना लेगा, ताश खेलेगा, अगर कोई बच्चे नहीं पढ़ पाता है तो बकरी चुराएगा, ऐसा कर मतलब दे विल गो टू ग्रेस द बोर्ड्स एंड ऑल दैट। सो रीडिंग इन ए सिंपल वे वी कैन से कि दोज पर्सन हु नोज हाउ टू रीड एंड राइट, दे कैन बी ए कंप्लीट मैन, बिकॉज दे कैन गैदर द इंफॉर्मेशन फ्रॉम ऑल द साइड्स, नॉर्थ से, साउथ से, ईस्ट से, वेस्ट से, मतलब सारे न्यूज को क्या कर सकते हैं, गैदर कर सकते हैं। दैट्स व्हाई इट इज टोल्ड दैट रीडिंग मेक्स अ फूल मैन। ऑन द अदर हैंड कन्फ्रेंसिंग, कन्फ्रेंस मेक्स अ रेडी मैन। लाइक फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए आप लोगों को कहा जाए कि कल आप लोगों को सेमिनार अटेंड करना है, कन्फ्रेंस अटेंड करना है, तो उसके लिए क्या होते हैं, हम लोग रेडी होते हैं। कोई पर्टिकुलर टॉपिक दे दिया जाएगा आपको कि टुमारो योर कॉन्फ्रेंस विल बी ऑन इथिकल हैकिंग, टुमारो योर कॉन्फ्रेंस विल बी ऑन कोडिंग डिकोडिंग। तो व्हाट वी डू, वी गेट अ नॉलेज और इंफॉर्मेशन अबाउट दैट थिंग्स। सो हियर द कॉन्फ्रेंसिंग या कॉन्फ्रेंस मेक्स अ रेडी मैन, इट मीन्स जैसे अभी हम लोग शिक्षा ले रहे हैं, तो शिक्षा में क्या कर रहे हैं, रेडी कर रहा है किसके लिए, तो हमारे अपने गोल्स और एस्पिरेशन और एम्बिशन को फुलफिल करने के लिए। So the poet, so the essayist is trying to say that as a reading makes a full man, because we can spend our time, we can spend our leisure time by reading some quality books. On the other hand, conference makes a ready man, but on the other hand, writing is known as a perfect man. लिखने लिखने से इंसान perfect हो जाता है. Writing makes a man perfect because writing requires a memory power. जैसे हम किसी चीज, जैसे इमेजिन कीजिए कि कोई आप एग्जामिनेशन देने गए हैं और कोई चीज आपको याद है, तो क्या करेगा, आपका कलम ऑटोमेटिक चलते जाएगा। यानी ये क्यों चलते रहता है, बिकॉज रीडिंग राइटिंग से हमें क्या होता है, किसी भी चीज को हम लोग माइंड में रहता है, इसीलिए दैट्स व्हाई इट इज सेड दैट राइटिंग मेक्स अ मैन परफेक्ट। राइटिंग से क्या होता है, इंसान परफेक्ट होता है। ठीक है, तो ये भी एक बार समझ लीजिए, रीडिंग क्या करता है, इंसान को फुल मैन बनाता है, यानी कंप्लीट मैन बनाता है। व्हाई द रीडिंग मेक्स अ कंप्लीट मैन, बिकॉज बाय रीडिंग वी कैन एनालाइज,
we can gather the information from our neighbors in other sides. That's why it is said that reading makes a full man, and reading is the best way to spend our leisure time. खाली समय व्यतीत करने का सबसे बेस्ट तरीका होता है. On the other hand, one friends makes us a ready man. We get ready for our jobs. We get ready for our things. That's why conference makes a ready man. On the other hand, writing makes a perfect man. Writing makes a perfect man because it requires lots of memory power to write something. So from these three category of study or category points from the Francis Bacon, writing makes a man perfect. Means those person who reads and writes, they are known as a perfect man because writing requires lots of memory power. तो इसको भी आप लोग दो तीन मिनट समय लीजिए और बताइए कि रीडिंग राइटिंग रीडिंग कॉन्फ्रेंसिंग और राइटिंग में क्या अंतर है और क्या आपको समाज में ऐसा चीजें देखने को मिलता है फील करते हैं. तो बताइए हाउ रीडिंग राइटिंग एंड कॉन्फ्रेंसिंग मेक्स अ रेडी मैन, कैसे बनाता है. चलिए सोचिए, सोच के बताइए हाउ रीडिंग मेक्स अ रीडिंग conferencing and writing, तीनों का अंतर बताइए. Yes, reading, writing and conferencing का अंतर बताइए, क्या अंतर है. सर रीडिंग जो होता है उसे फुलफिल मैन इसलिए बोला गया क्योंकि हम किसी भी चीज को पढ़ के किसी के बारे में नॉलेज ले सकते हैं, उसको गेन कर सकते हैं उस नॉलेज को. और कॉन्फ्रेंस जैसा कि अभी आपने बताया कि किसी भी जॉब पर्पस के लिए या फिर एग्जाम निकालने के लिए अपने गोल को मतलब अचीव करने के लिए हम कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसके लिए पढ़ते हैं या फिर उसके बारे में तैयारी करते हैं. तो एंड राइटिंग जो होता है वो जैसा कि बताया आपने कि परफेक्ट मैन, तो राइटिंग इज अ परफेक्ट मैन क्योंकि राइटिंग लिखने से क्या होता है कि हम एक ही चीज को बार बार रिपीट करते रहते हैं, लिखते रहते हैं कॉपी में, जो लिखते हैं वो हमारे माइंड में ऑटोमेटिक आते रहता है. राइटिंग इज अ फुलफिल मैन, परफेक्ट मैन, सॉरी. तो डू यू थिंक दैट द फ्रांसिस बैकन ने जो कुछ भी ये बताया है ये सब हमारे समाज में सही है कि राइटिंग से इंसान परफेक्ट होता है, रीडिंग से फुल मैन होता है, कॉन्फ्रेंस से रेडी मैन होता है. यस सर, ये तो सही है क्योंकि एक्चुअली देखते हैं जैसे हमारे पेरेंट्स है जो लोग एजुकेटेड है और उनके पास कोई काम वगैरह नहीं रहता है तो वो लोग न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या फिर उनके पास कोई नॉवेल्स होता है या कोई बुक होता है तो उसको वो पढ़ते हैं. और कॉन्फ्रेंस जैसा कि आपने बताया तो कोई भी लोग जो कोई एग्जाम का तैयारी करते हैं गवर्नमेंट जॉब के लिए या फिर अपने जो भी गोल होता है उसके लिए जो तैयारी करते हैं तो वो कॉन्फ्रेंस में आ जाता है. और वो जो तैयारी करते हैं वो मतलब जो तैयारी करते हैं दोनों करते हैं और कॉन्फ्रेंस उसी में आ जाएगा. ओके ओके, गुड गुड. और कोई बताइए. वेरी गुड. चलिए हार्डली 3 से 4 मिनट बचा हुआ है, और कोई बताइए, इसको समझाने की कोशिश कीजिए. यस अभिषेक, आप लोग बताइए. केवल दो ही बच्चे बोल रही हैं, केवल अंशिका बोल रही है और अभिषेक बोल रहे हैं. यस सर, मेरा भी वही नजरिया है सर, रीडिंग और कॉन्फ्रेंस राइटिंग के बारे में भी, कि रीडिंग का भी वही मतलब होता है सर, किसी आदमी के मतलब किसी मैन को अगर जानना हो तो उसके बारे में पढ़कर ही जान सकते हैं. जैसे पुराने समय में जो लेखक है उसके बारे में ही जानकर हम सब नॉलेज लेते थे, एक जानने का तरीका रीडिंग हो गया सर. और कॉन्फ्रेंस भी, तो कॉन्फ्रेंस का मतलब ही होता है सर तैयारी करना, मतलब किसी चीज को जानने के लिए पहले तैयारी करते हैं और जान लेते हैं तो सर हम उस आदमी के लिए तैयार हो जाते हैं कि हम आपको जान चुके हैं. तो ये कॉन्फ्रेंस के थ्रू भी रेडी मैन बन सकता है सर. राइटिंग का मतलब ही हुआ सर, राइटिंग का मतलब जो हम पहले रीडिंग किए कॉन्फ्रेंस किए, अगर हम उसको राइटिंग के थ्रू भी लिखेंगे तो वो दोनों को हम राइटिंग के थ्रू सर और ज्यादा समझ सकते हैं, वो हमारे माइंड में स्टेट हो सकता है, याद आ सकता है. तो राइटिंग से सर हम फुलफिल भी बन सकते हैं, रेडी भी बन सकता है, परफेक्ट राइटिंग के थ्रू ही सर ये दोनों
आकर परफेक्ट मैन बन सकता है सर, फाइन, मेरा तो यही नजरिया। गुड गुड। चलिए अब देखिए, इस जो टेक्स्ट है ना, ये 200 वर्ड का टेक्स्ट है, इसको अभी ग्रुप में आपको भेज देता हूँ और इसको आप लोग अच्छा से पढ़ेंगे, और इसमें बहुत सारा चीजें, हर इसका हर इस एसे का हर लाइन क्या है, अपने आप में कोटेशन है। तो इस एसे को हम लोग अभी ग्रुप में क्लास लेने के बाद आपको भेज दूंगा, इसको सेल्फ स्टडी करेंगे घर पे, ठीक है? और फिर हम लोग कल इसका दो तीन पॉइंट्स जो भी है, जैसे सम बुक्स आर टू बी रेड, सम बुक्स आर टू बी च्यूड, सम बुक्स आर टू बी टेस्टेड एंड डाइजेस्टेड, ठीक है, वी मस्ट रीड टू नॉट टू फॉर नॉलेज नॉट टू कंट्राडिक्ट। तो बहुत सारे इन्होंने बताया कि शिक्षा का मतलब ये नहीं कि आप कहीं जाकर बहस करते रहो कि मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ या बहस करो। शिक्षा का मतलब होता है कि ज्ञान, ज्ञान रखना, ज्ञान को हम लोग बहस या अपने आप को बड़ा ही नहीं कर सकते हैं। तो इस ऐसे में ही सब चीज के बारे में बताया गया है, ठीक है? तो इसका मैं आप लोग को ग्रुप में पीडीएफ भेज देता हूँ, उसको आप लोग अभी स्टडी कर लीजिए, ठीक है? और स्टडी कर लीजिएगा, उसको हम लोग क्या करेंगे ग्रुप में, उस फिर उसको आपको अच्छा से उसको पढ़ सकते हैं। ओके ओके, थैंक यू, ओके, थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू।